नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम 775 डीसी मोटर पे ड्रिल चक अटैच करके दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों यह तरीका बहुत ही अलग होने वाला है, तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए दोस्तों इसको बनाना शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको सबसे पहले इस तरह से एक वुडन का पीस ले लेना है। उसके बाद आपको इस 775 डीसी मोटर को यहाँ पे इस पत्ती की सहायता से माउंट करना है। आपको इस तरह की पत्ती बना लेनी है। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं दोस्तों, ये 775 मोटर ओरिजिनल मोटर है जो कि मैंने स्प्रे पंप से निकाली है। ये देखिए दोस्तों, इसके ऊपर लेज़र से भी मार्किंग की गई है। तो सबसे पहले हमें इस मोटर को यहाँ पे माउंट कर लेना है इस तरीके से, और यहाँ पे हमें स्क्रू लगा लेने हैं ऐसे। तो जैसे कि दोस्तों आप सभी देख सकते हैं, मैंने इसे अच्छे तरीके से माउंट कर लिया है। अब ये हिलेगी नहीं। उसके बाद दोस्तों आपको इस तरह का एक सेफ्टी वॉल्व ले लेना है। ये जो हमारे घरों में कुकर होता है, ये उसका सेफ्टी वॉल्व है, ये मैंने लिया है। और एक आपको चाहिएगा 5 mm का ड्रिल बिट। दोस्तों इस ड्रिल बिट की सहायता से आपको इसके अंदर होल कर लेना है। दोस्तों यह काफ़ी होल तो इसमें पहले से ही है, हमें बस इसे थोड़ा लूज करना है। और ये देखिए इस तरीके से हम इसे पकड़ के इस तरीके से हम इसे लूज कर लेते हैं। तो जैसे कि दोस्तों आप सभी देख सकते हैं, ये लूज हो चुका है। अब हमें इसे निकाल देना है और इसको भी निकाल देना है। उसके बाद दोस्तों हमें एक इस तरह की चाबी बना लेनी है, क्योंकि हमारी 775 मोटर में यहाँ पे कट दिया गया है। हमें यहाँ पे रख के इसको लगा देना है। ये देखिए दोस्तों इस तरीके से, और इसे इस तरीके से ठोक देनी है। आपका इतना काम कंप्लीट हो गया है। दोस्तों मैंने मोटर को रोक लिया है। दोस्तों आपको इस सेफ्टी वॉल्व को इस फाइल की सहायता से इतना घिसना है कि ये इन ड्रिल चक के ऊपर इसके अंदर बैठ जाए। तब तक हमें घिसते रहना है। चलिए मैं इसको घिस के बारीक कर लेता हूँ। तो जैसे कि दोस्तों आप सभी देख सकते हैं, इसको मैंने अच्छे तरीके से घस लिया है। तो अब हम इसे इस ड्रिल चक पे इस तरीके से ऐसे रख के इसके इस तरीके से इसमें रख के हमें इसे ठोक देना है। तो ये देखिए दोस्तों, ये बहुत ही अच्छे तरीके से इसमें अंदर बैठ चुका है। तो सबसे पहले हमें इसमें इस तरीके से इसमें चाबी को रख लेना है, और उसके बाद इस ड्रिल चक को हमें यहाँ पे अटैच कर देना है।
और उसके बाद हमें इस तरीके से इसे ठोक देना है। तो जैसा कि दोस्तों आप सभी देख सकते हैं, मैंने बहुत अच्छे तरीके से इसको यहाँ पे माउंट कर लिया है। ये देखिए दोस्तों, बहुत ही अच्छे तरीके से काम कर रहा है। तो चलिए अब हम इसे टेस्टिंग करके देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, बहुत ही अच्छे तरीके से घूम रहा है। देखिए दोस्तों, अब हम इसे ड्रिल वगैरह के काम ले सकते हैं। बिल्कुल स्मूथली ये घूम रहा है। तो आप भी इस तरीके से इसे घर पे बना सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, और ये मोटर आपको स्प्रे, जो खेतों में स्प्रे करने वाले पंप होते हैं, उसके अंदर से ये मोटर निकलती है। और ये ड्रिल चक आपको हार्डवेयर की शॉप पे से आसान से मिल जाएगा। 80 से 90 रुपये का आपको इजीली मिल जाता है। ऑनलाइन आप इसे कभी मत खरीदें, क्योंकि ऑनलाइन यह बहुत ही महंगे पड़ते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये मेरे पास एक पुराना है और ये मेरे पास एक नया है। ये दोस्तों, ये मैंने 200 रुपये में ख़रीदी थी। तो पंप रिपेयर करते हैं, स्प्रे पंप, उनसे यह सेकंड हैंड मुझे 200 रुपये में मिल गई। और नई मोटर वो मेरे को 400 रुपये में दे रहे थे, तो इसीलिए मैं पुरानी लेके आया हूँ। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।